आ चुके हैं जी हम चाय खाना पर। और जो है आगे हैं जी इसके टूल्स वगैरह अब तो उतारने लगे हैं। तो कॉफ़ी मशीन जो है उसको रिपेयर करने के लिए अब ऊपर जाते हैं, देखते हैं क्या मसला है मशीन को। बाकी इधर का व्यू देखें, माशाल्लाह बहुत ही प्यारा इस्लामाबाद का इलाका ये। हाँ जी, तो फाइनली हम आ चुके हैं चाय खाना पर। और ये जो है चाय खाना का ब्रांड है। ग्राउंड फ्लोर हमने जाना है जी चाय खाना पर। और पर भी लिफ्ट जो है आ रही है, जैसी आती है जाते हैं। फिर ये टूल पड़े हमारे लिफ्ट का हो चुका है और अभी लिफ्ट ओपन हो गया। हम औजार उठाते हैं, रखते हैं और हमने जाना है 4 फ्लोर पर। अभी बुरे हुए पड़े हैं। तो हम पहुंच आए हैं जी चाय खाना की मशीन पर। ये S2 मशीन पड़ी हुई है और ये भाई खड़े हैं जो बरिस्टा हैं, ठीक है। और ये इनका जो है चाय खाना है। अभी मैंने जो करनी है मशीन की सर्विस करनी है और प्रॉपर डीस्केलिंग करनी है। आया तो मैं पानी के लिए था, पानी नहीं उठा रही थी, लेकिन इसकी अब मशीन की डीस्केलिंग होगी, सर्विस होगी। ये मशीन लेकर जानी पड़ेगी अपने शोरूम पर। तो ये मशीन की हालत है बहुत ही गंदी तरीन मशीन हुई पड़ी है। तो मशीन ऑन की है लेकिन जो है पानी वगैरह नहीं आ रहा, पानी नहीं आ रहा। मशीन को ऑन किया है, हेड ऑन दोनों कर दिए हैं, लेकिन मशीन का जो पानी है वो नहीं आ रहा। तो थोड़ा बहुत आया है लेकिन प्रॉपर जो पानी है वो नहीं आ रहा। तो इसका जो है पंप भी जाम है और मशीन जो है प्रॉपर डीस्केलिंग होगी।